पांडे इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। ये है 7294 आईसी वाला बोर्ड। इसको हम आज रिपेयर करेंगे। ये बोर्ड कई जगह से रिटर्न हो चुका है, तब ये मेरे पास रिपेयर होने के लिए आया है। इसका सप्लाई भी जला हुआ है और इसमें 2 आईसी लगे हैं 7294 के, वो भी दोनों जला हुआ है। और यहाँ पे एक कार्ड लगा है, ये वो कार्ड है जो इन मॉसफेट को ड्राइव देता है। ये भी खराब है, आप देख रहे हैं। इसमें भी बहुत रिपेयरिंग हुआ है। इसका आईसी भी चेंज हुआ है और ये जो 2 ट्रांजिस्टर दिख रहे हैं ये भी दोनों चेंज हुआ है। उसके बाद भी ये बोर्ड रिपेयर नहीं हो पाया है। ये बोर्ड जो है खास करके ट्रैक्टर पे बजाने के लिए बना है और ये ट्रैक्टर पे लगा होता है। इससे हम 12 इंच का स्पीकर बजा सकते हैं। ये बहुत अच्छा बजता है। इसका साउंड का क्वालिटी बाकी सब बोर्ड से थोड़ा अलग है। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे और मैं आपको बताऊंगा। अगर आपके पास भी ऐसा बोर्ड आ रहा है रिपेयर करने के लिए तो आप उसको कैसे रिपेयर करेंगे, मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। देखिए फ्रेंड्स, ये सब इसमें मॉसफेट लगा था। इसमें ये IRFP 3205 मॉसफेट लगा है। ये सब गलत मॉसफेट लगा है, इसमें ये सब नहीं लगता है, लेकिन किसी ने इसमें लगा के ट्राई किया है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे 2 मॉसफेट लगे थे, इधर भी 2 मॉसफेट लगे हैं। इन दोनों मॉसफेट का नंबर है P55 NF06 और इन दोनों साइड वही मॉसफेट लगेगा। और यहाँ पे डायोड लगा है, ये जो आप देख रहे हैं, ये चारों डायोड है। और तो सबसे पहले हम ये जो इसका पावर सप्लाई है उसको पहले रिपेयर कर लेते हैं। तो ये जो आप कार्ड देख रहे हैं, देखिए फ्रेंड्स, मैं इसमें आपको दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है। मैंने इसका प्रॉब्लम जो है ढूंढ लिया है और मैंने यहाँ पे 2 P55 ट्रांजिस्टर भी लगाया है। अभी एक और अभी इसमें इन दोनों को भी लगाना है। ये जो आप कार्ड देख रहे हैं, इसका जो एक फर्स्ट पिन है ये 12 वोल्ट के सप्लाई के लिए है और ये सेकंड वाला पिन है ये ग्राउंड है। और ये जो पिन आप देख रहे हैं ये खाली रहेगा। और इधर लेफ्ट साइड से ये जो फर्स्ट पिन आप देख रहे हैं ये जो ये आप मॉसफेट देख रहे हैं इसको ड्राइव देने के लिए है। और इसके बाद ये जो इसका बीच वाला पॉइंट है ये ग्राउंड है। और उसके बाद जो ये तीसरा पिन देख रहे हैं ये इस मॉसफेट को सप्लाई देने के लिए है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे 5 वोल्ट का सप्लाई चेक करना है, यहाँ पे और यहाँ पे 5 वोल्ट का सप्लाई आना चाहिए इन दोनों पिन पे। अगर ये दोनों पिन पे 5 वोल्ट का सप्लाई आएगा ये मॉसफेट जो है ऑन होंगे और ये सप्लाई इस ट्रांसफार्मर में जाएगा और ट्रांसफार्मर से होके ये आगे इसको सप्लाई देगा, तो हमारा ये पावर सप्लाई जो है काम करेगा। तो इस बोर्ड में यहाँ पे 5 वोल्ट का सप्लाई नहीं आ रहा है, मैंने चेक किया था।
यहाँ पे जो आप ट्रांजिस्टर देख रहे हैं, यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर लगे हैं। ये इसका नंबर है 1015 और यहाँ पे जीनर डेबोर्ड लगा है। ये जीनर भी खराब है और ये ट्रांजिस्टर भी खराब है। तो मैं इसको नहीं बनाऊंगा, मेरे पास ये दूसरा बोर्ड है, मैं इसको इसमें लगाऊंगा और मैं आपको लगा के इसमें आपको दिखाता हूँ और इसका सप्लाई आपको चेक करके दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस बोर्ड में बहुत सी रिपेयरिंग हुआ है। इसका प्रिंट, यहाँ का भी इसका बोर्ड जला हुआ है और यहाँ भी इसका सब प्रिंट कट गया है। वो सब भी हमको बनाना पड़ेगा। तो मैं इस बोर्ड को इसमें लगा लेता हूँ। ये इसका प्रिंट जो है, ये इसका प्रिंट कटा हुआ है। तो मैं पहले इसका प्रिंट जो है बना लेता हूँ। ये बोर्ड, ये एम्पलीफायर मेरे पास बरेली से रिपेयर होने के लिए आया है। उधर के मैकेनिक ने बोला था ये रिपेयर नहीं होगा। तो देखिए मैं इसको कैसे रिपेयर करता हूँ। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं एम्पलीफायर से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको जोड़ लिया है इसमें। कैसियो का अडेप्टर बा काम नहीं कर बन जी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको लगा दिया है। इसका प्रिंट भी कटा हुआ था, मैंने उसको भी बना दिया है। अभी इसको सप्लाई देने से पहले इसका आईसी जो है जला हुआ है, उसको निकाल लेंगे, नहीं तो हमारा ये जो इधर का सप्लाई है वो फिर से ख़राब हो जाएगा। तो पहले हम इसको आईसी को निकाल लेते हैं, उसके बाद मैं आपको इसको सप्लाई देके दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें मोसफेट लगा दिया है और इधर का जो कार्ड था उसको भी लगा दिया है। अभी मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस साइड 43 वोल्ट आ रहा है और इस साइड मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए इस साइड भी 40 वोल्ट आ रहा है, मतलब ये हमारा जो पावर सप्लाई है वो सही हो गया है। अभी हमको इसमें सिर्फ ये 2 आईसी लगा देना है। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो अभी इसमें सिर्फ आईसी लगा देना है, तो मैं उसमें आईसी लगा के इसको बना दूंगा।